वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज हमारे साथ जवेद भाई मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जवेद भाई, कैसे हैं आप। तो ये 125 आ गया है सुजुकी का। तो जवेद भाई से इससे मुतल्लिक डिटेल्स लेंगे, आपको रिव्यू देंगे। तो जवेद भाई बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। ज़रा बाइक के मुतल्लिक थोड़ा सा बताइएगा। भाई जैसे कि आप जानते हैं कि सुजुकी ने आपका जितने भी आपने मॉडल लॉन्च किया उसमें अपनी क्वालिटी का और लोगों की डिमांड के मुताबिक उन्होंने इसको लॉन्च किया है। ठीक है, ये जो मॉडल है इसके मतलब तो लोग पिछले कम से कम 1 साल से जो है ना वो इंतजार कर रहे थे कि सुजुकी कब ये अपना 125 लॉन्च करे। लेकिन माशाल्लाह आप जब से जैसा कि देख रहे हैं ये बाइक जैसे ही लॉन्च हुई है, बल्कि लॉन्च होने से पहले ही इसकी बुकिंग भी शुरू हो गई थी और लोगों ने इसके मतलब काफ़ी डिटेल डाटा इकट्ठा कर लिया जाता है। बाइक आपके सामने, ठीक है, और आप देख रहे हैं कि ये माशाल्लाह काफ़ी स्पोर्टी लुक में है। इसके जो डिफरेंट फीचर है वो भी मैं आपको हाईलाइट करता हूँ। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि 125 कैटेगरी में ये पाकिस्तान में लेटेस्ट मॉडल है। इस वक्त जो हमारे पास इस शेप में स्पोर्टी शेप में जो मॉडल अवेलेबल था वो यामाहा का था। लेकिन यामाहा आज से कुछ 12-13 साल पुराना मॉडल है और ये अल्हम्दुलिल्लाह आप ये कह सकते हैं कि ये पाकिस्तान का 125 कैटेगरी में लेटेस्ट मॉडल है। ठीक है, और स्पोर्ट्स शेप में है, देख रहे हैं आप इसको माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। और किसी एक मेरे पास अभी तक जितने भी सिस्टम आए हैं ना, किसी ने भी इसको ऐसा नहीं कहा कि ये बाइक खूबसूरत नहीं। और ये माशाल्लाह ये भी आप कह सकते हैं कि सुजुकी का जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है उसके मुताबिक। अब यूजुअली देखें हम इसके टर्न सिग्नल्स की तरफ आते हैं। टर्न सिग्नल देखें आप फ्लेक्सिबल हैं और ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी के बने हुए हैं। ठीक है, अनब्रेकेबल भी आप कह सकते हैं। लेकिन ये है कि अगर ये हेडलाइट्स आप देखें वो भी बहुत शाइनी है और स्पोर्टी लुक में है। यार इसको इसकी फ्रंट टॉप मीटर के ऊपर अगर आया जाए तो फ्यूल गेज भी इसमें कंपनी ने दी हुई है और इसके अलावा जो गेयर इंडिकेशन है वो भी आते हैं। अभी वैसे मैं आपको जो हमारे पास स्टार्टिंग कंडीशन में बाइक है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ ताकि आपको ये देखने में बहुत सारा। तो वैसे भाई हम डिस्कस कर रहे थे इसके डिफरेंट फीचर्स के ऊपर। और सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि ये जो हमारी इसकी डिस्क ब्रेक है ये आप देख रहे हैं कि कितनी अच्छी क्वालिटी की कंपनी ने बनाई हुई है। और ये डबल पिस्टन डिस्क ब्रेक है। ये इससे पहले हमारी GR 150 में आती थी और अब ये हमने इसको 125 में भी कंपनी ने इंट्रोड्यूस कराया। सेकेंडली आपने ये देखें, ये मीटर के ऊपर आ जाए। मीटर की फ्यूल गेज की इंडिकेशन है, ठीक है, और इसमें गेयर इंडिकेशन भी आती है। ठीक है, ये ठीक है। और बाकी इसकी जो मीटर के जो आप लाइट्स वगैरह हैं और जो इसकी एडजस्टमेंट वगैरह है वो देखें आप कितनी खूबसूरत किस्म की बनाई है। ठीक है, सिग्नल है, ठीक है, और ये इसका डिपर भी है। ठीक है, जो हमारी तमाम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की बाइक में आती है। इसमें आपको एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि कंपनी ने फर्स्ट टाइम जनाब ये 125 कैटेगरी में ट्यूबलेस टायर इंट्रोड्यूस करवाया। ठीक है, अगला टायर 270-18 का है और पिछला टायर जो है वो 90-90 का है। ये ऑलमोस्ट वही टायर है जो हमारे उसमें साइज़ वही है जो GR का डाला है। लेकिन GR में ट्यूबलेस टायर नहीं थे, उसको ट्यूबलेस में इंट्रोड्यूस करवाया। फ्यूल टैंक की तकरीबन 14 लीटर की इसकी कैपेसिटी है। और ये भी इस वक्त जो हमारी मार्केट में इंट्रोड्यूस हुई है सुजुकी की बाइक, उसमें सबसे ज़्यादा जो फ्यूल है वो इसी की। आगे चले तो आपको हम बताएं कि गेट ट्रांसमिशन जो है इसकी वो एक राउंड है और 4 राउंड। ठीक है, जिस तरह बाइक है नॉर्मल हमारी वो दूसरी बाइक्स में भी GR में भी इसी तरह की। ठीक है, अनदर जो मेन फीचर है इसकी सस्पेंशन बहुत अच्छी है। ठीक है, आप ये देखें कि इसके शॉक्स की ऑब्जॉर्बेशन जो है वो बहुत अच्छी बनाई गई है। जो इसका क्या कहते हैं चेन कवर है वो हाफ वाला है। नीचे वो जो है वैसे वो जो हमारा जो स्पोर्ट्स बाइक में होता है वो उसको वैसी तरह इसका बाइक के लिए इंस्टॉलमेंट प्लान भी है, ये आप मुझे काइंडली बता दीजिए। अच्छा वैसे ये करीब मैं आपको अमेजिंग बात बताऊँ, अभी तक जो हमारी जो मैक्सिमम बुकिंग हो रही है
वो कैश पे होगी। लोग इतना इंटरेस्टेड है कि वो लीज़ की बजाय कैश पे ही इसको फोकस कर रहे हैं कि हमें जितनी जल्दी हो सके कैश पे मिल जाए। तो लेकिन भारत आपको पता है कि सुजुकी इंस्टॉलमेंट प्लान भी इंट्रोड्यूस करवाती है और हर दफ़ा होता है। और बहुत इस दफ़ा तो इन्होंने इसके ऊपर कमाल ये किया है कि आप दूसरी बाइक्स को 35% के साथ ही इसको उन्होंने 30% डाउन पेमेंट के साथ इंट्रोड्यूस करवाया। और आप ये देख रहे हैं कि 1,07,700 ये 30% के साथ है, प्लस इसकी रजिस्ट्रेशन फ़ीस है और प्रोसेसिंग फ़ीस मिला के ये मंथली पर मंथ इंस्टॉलमेंट जो है ना 10,500। और ये एक बहुत ही अट्रैक्टिव किस्म का पैकेज है जो कंपनी ने इंट्रोड्यूस कराया। आगे चल के क्या होता है तो कुछ कह नहीं सकता, लेकिन ये अभी तक जो हम कस्टमर को ऑफर कर रहे हैं कि वो ये कंपनी का पैकेज है। और बाकी रही बात कि इसकी रिक्वायरमेंट की क्या है वो आपको जानते हैं। इसमें हमें ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट चाहिए कस्टमर की एक मुनासिब सी, जिसमें वो कम से कम 80-90,000 के करीब उसकी पर मंथ इनकम हो, चाहे वो बिजनेस से हो या उससे सैलरी ले। सैलरी होगी तो उसकी कुछ 6 मंथ की सैलरी स्लिप सकेगी। और अगर बैंक स्टेटमेंट होगी तो वो 6 माह की बैंक स्टेटमेंट जो रिफ्लेक्ट करती हो कस्टमर की फाइनेंशियल पोजीशन को, कि वो अच्छे तरीके मतलब कि उसके पैसे वो कहाँ से अर्न करना है और कितने अर्न करना है, कितने स्पेंड करना है। एक बात उसके बाद हमें वही एज यूजुअल आप जानते हैं 2 शख्सी मानती होती हैं, 2 तस्वीरें होती हैं कस्टमर की और यूटिलिटी बिल की कॉपी है। इसके साथ क्या कहते हैं, अगर उसका सर्विस कर रहा है तो वो अपॉइंटमेंट लेटर, और अगर बिजनेस है तो बिजनेस का कोई ना कोई प्रूफ होगा, विजिटिंग कार्ड होगा और साथ बैंक स्टेटमेंट तो वो ला। अच्छा, बुकिंग अमाउंट क्या है जवेद भाई? आपने बुकिंग करवानी है तो जस्ट आप 10,000 से बुकिंग करवा सकते हैं। वो हमारे दूसरे जो बाइक्स हैं उसमें भी सेम पैकेज है, 10,000 से बुकिंग कराएं। बाकी डिलीवरीज जो है वो 1.5 माह 2 माह या 2.5 माह जब भी होती है उसमें आप उसको कर सकते हैं। लेकिन ये कि बेहतर ये होता है कि अपना ये तमाम फाइलिंग प्रोसेस और जो पेमेंट है वो आप 1 माह के अंदर अंदर कंप्लीट करें, ताकि हमारे पास आपका डाटा कंप्लीट हो और जब बाइक की डिलीवरी का टाइम आए तो आप कस्टमर को किसी किस्म की कोई कबाहट ना हो। ठीक। और मेरे व्यूअर्स के लिए क्या स्पेशल होगा आपकी तरफ से? ये है कि ना जो टाइम पीरियड चल रहा है, देखें बाकी चीज़ों में तो कोई चीज़ नहीं हो सकती। आप ये कहें कि जनाब जी कोई चीज़ रिक्वायरमेंट में कमी हो जाएगी, वो नहीं होगी। पैसों में कमी हो जाए, एडवांस में कमी हो जाए, वो नहीं हो सकता। लेकिन जो कर सकते हैं वो आपके रेफरेंस जो भी आएगा उसको हम ये करते हैं कि डिलीवरी जितनी एज सुन एज पॉसिबल हो सकेगी। भाई आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए टाइम निकाला व्यूअर्स के लिए। तो एंड पे कुछ बाइक के मुतालिक अगर कुछ कहना चाहें तो प्लीज़। मैं सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने ये आपका मेरा दूसरा या तीसरा वीलॉग है और ये बहुत लोगों ने देखा है, पसंद किया, हमें कॉल्स भी आती हैं। बाइक के मतलब मेरे आपको ज़ाती तौर पे बताऊँ, मुझे ये बाइक ज़ाती तौर पे बहुत पसंद है, ठीक है। और आप कुछ लोग हमें ये कहते हैं कि इसकी प्राइस काफ़ी हाई है, लेकिन मैं समझता हूँ कि कोई प्राइस इसकी हाई नहीं है, ठीक है। और आपको इंस्टॉलमेंट पे भी अवेलेबल है तो फिर तो समझे कि मुफ्ती है, ठीक है। बुक करवाएं, राइड एंजॉय करें, माशाल्लाह। ओके जी, बहुत शुक्रिया। और व्यूअर्स ये थी आज की वीडियो। जवेद भाई का हम शुक्रिया अदा करते हैं। इंशाल्लाह आप लोगों से अगली वीडियो मुलाकात होगी। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। तो व्यूअर्स मैं आपको ज़रा इसका साउंड सुनवाता जाऊँ।